उस लड़के को पता था कि नीचे मगरमच्छ और सांप तैर रहे हैं, फिर भी वह पानी में कूद गया, पर उसे ऐसा करना ही था। दरअसल वह वीडियो गेम खेल रहा था जब अचानक तूफान आ गया। पानी इतनी तेजी से अंदर आया कि परिवार अपने घरों में फंस गए। इसीलिए उस लड़के ने एक एयर मैट्रेस उठाया और लोगों को उस पर लाद कर सुरक्षित स्थान पर ले गया। तभी उसने सड़क के उस पार चीखने की आवाज सुनी। वह तैरकर वहां पहुंचा और एक बुजुर्ग महिला, उसके पोते और उनके कुत्ते को बचाया। 2 घंटे बाद मैट्रेस फट गया, लेकिन तब तक वह 17 लोगों की जान बचा चुका था। ऐसे ही और अमेजिंग वीडियो के लिए लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करें।